हेलो दोस्तों, तो मैं यार एक नया व्लॉग आपके लिए लेकर आने वाला हूँ क्योंकि मैं जा रहा हूँ जोधपुर। और जैसे कि देख रहे हो यही मेरा कोच है B1। और मैं मेरे ख्याल से कल सुबह पहुँच जाऊँगा जोधपुर के अंदर, और वहाँ पर आपको एक से एक बड़े से बढ़िया व्लॉग मिलेंगे। और जो मेरा ये वाला व्लॉग जो होने वाला है, जो आप आगे देखोगे, मैं आपको घुमाने वाला हूँ जोधपुर। तो आपको बहुत मज़ा आने वाला है दोस्तों, पूरी वीडियो देखते रहना। काफ़ी अच्छी अच्छी चीज़ें मैं दिखाऊंगा। एंड प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट ज़रूर कर देना। एंड चलो अब चलते हैं ट्रेन के अंदर। सो दोस्तों, हमारी ट्रेन जो है चल चुकी है। सो दोस्तों, इस वीडियो के अंदर मैं आपको पूरा मतलब कि जोधपुर घुमाने वाला हूँ एक बढ़िया तरीके से। और मतलब फन करेंगे, वहाँ पे व्लॉग शूट करेंगे अपना बढ़िया। और ये देखो नज़ारा, ट्रेन रुक गई है, अभी थोड़ी देर में दोबारा चलेगी और फिर एंजॉय करेंगे नज़ारे हम बढ़िया बढ़िया। तो चलो भाई, अब सोते हैं और सुबह उठना है, शूट भी करना है। सो गुड नाइट, कल मिलते हैं। मतलब वीडियो तो एक ही रहेगी, लेकिन आप देख लेना। सो जी, टिकट चेक हो गई हमारी। तो दोस्तों, गुड मॉर्निंग, सुबह हो गई है, ट्रेन हमारी चल रही है और अभी 10 बजे तक हम मेरे ख्याल से जोधपुर पहुंचेंगे। जोधपुर पहुंच के बताते हैं फिर क्या व्यू हो रहा है। चारों तरफ खाली और यहाँ अपनी ट्रेन बनी हुई है। तो जी पहुंच गए हम जोधपुर। तो जी पहुंच चुके हैं अपने जोधपुर स्टेशन पे, उतर चुके हैं यहाँ पर पहली बार जोधपुर के अंदर। आप चलते हैं ऊपर यहाँ की तरफ से और देखते हैं आगे। यहाँ पे एक घंटाघर भी आगे की तरफ बहुत बढ़िया लग रहा है। दिखाऊं? शायद ही दिखे, पीछे है बिल्कुल, ऊपर से दिख जाएगा। ये देखिए दोस्तों, ये रहा यहाँ का घंटाघर और ये स्टेशन। तो दोस्तों, अब हम खा रहे हैं सूरत की फेमस दही कचौड़ी। जैसे कि आप ये देख रहे हो। क्यों भैया दही कचौड़ी? ये भैया है हमारे जो हमें जोधपुर घुमा रहे हैं बढ़िया तरीके से, पुनीत भैया। और यहाँ पर भैया फेमस है यहाँ की सबसे ज़्यादा। ये दोस्तों यहाँ की सबसे ज़्यादा फेमस शॉप है जहाँ पर दही कचौड़ी मिलती है बहुत बढ़िया तरीके से। तो भाई अब अपना टाइम आ गया, अपनी दही कचौरी चेक करेंगे बढ़िया तरीके से। अब हम खा लेते हैं, नेक्स्ट लोकेशन पे मिलूंगा आपको बढ़िया तरीके से। तो जी जोधपुर के अंदर घूम रहे हैं, यहाँ पर हो रही है बारिश। अभी अपनी गाड़ी में पेट्रोल डलवा रहे हैं, डलवाने के बाद देखते हैं यहाँ पर कहाँ जाएंगे बढ़िया सी। मतलब मैं ये मेरा एक मतलब ट्रैवल ब्लॉग बना रहा हूँ यार। मैं काफ़ी दिनों के बाद जोधपुर के अंदर हूँ और ये कुछ इस तरीके से जोधपुर का नज़ारा है। पीछे भाई सबसे महंगी चीज़ आजकल यही चल रही है, पेट्रोल। और बस इसी तरीके से है भाई, एंजॉय करते रहो। नेक्स्ट बढ़िया सी लोकेशन पे जाके वीडियो बनाऊंगा, फिर दिखाऊंगा।